ये सुबह सुबह का टाइम है अभी और घर में शदीद तेज़ बारिश हो रही है, तेज़। अभी तो कैमरे में भी कैप्चर हो रही है ये कि होटल से निकल के वो सामने होटल तक नाश्ता करने बता नहीं जा सकता, इतनी तेज़ बारिश हो रही है, दिख रही है। और माशाल्लाह से जहाँ हम खड़े हुए वहाँ से भी जगह जगह से पानी निकल रहा है, पानी निकल रहा है, बंदा खड़े खड़े भीग रहा है। लेकिन बारिश बहुत ज़बरदस्त हो रही है। तो ठंडा मौसम है इस टाइम, सर का बहुत प्यारा मौसम है, बहुत प्यारा।